दोस्तों, क्या आपके मोबाइल के स्पीकर से आवाज़ नहीं आ रहा है? बहुत स्लो आवाज़ आ रहा है, सुनाई तक नहीं दे रहा है, या फिर आपके फ़ोन का स्पीकर ख़राब हो गया है? कि इससे आप अपने फ़ोन स्पीकर को ठीक कर सकते हैं। इस वीडियो के अंदर मैं आपको बताने जा रहा हूँ, किसी भी कंपनी का फ़ोन यूज़ करती हूँ, सभी फ़ोन के अंदर कुछ ऐसे हिडन सेटिंग्स हैं जिससे अपने फ़ोन के अंदर एक बार करने के बाद अपने फ़ोन स्पीकर को नया जैसा बना सकते हैं। फ़ोन स्पीकर से तेज़ आवाज़ आएगा जब भी आप अपने मोबाइल के अंदर म्यूज़िक प्ले करके सुनेंगे। स्पीकर से आपको तेज़ साउंड सुनने को मिलेगा। अगर आप अपने फ़ोन स्पीकर से आवाज़ नहीं आ रहे और इससे लेकर आप बहुत ज़्यादा परेशान हो चुके हैं, इस वीडियो को शुरू से लेकर आखिर तक ज़रूर से देखना। इस वीडियो के अंदर मैं आपको कुछ ऐसे हिडन सेटिंग्स बताने जा रहा हूँ जिससे अपने मोबाइल के अंदर करने के बाद आपके फ़ोन का स्पीकर नया जैसा बन जाएगा। अगर आप जानना चाहते हैं सेटिंग है क्या, वीडियो को बिना स्किप करे आखिर तक ज़रूर देखना। वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप सभी से एक छोटा सा रिक्वेस्ट है, अगर आपको वीडियो अच्छा लगे, वीडियो से कुछ भी सीखने को मिलता है, ज़रूर से वीडियो पे लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन के ऊपर क्लिक करके ऑल पे सेट करना ना भूलें। तो आइए दोस्तों, मैं आपको साथ देता हूँ, अगर आपके फ़ोन के स्पीकर से आवाज़ सही से सुनाई नहीं दे रहा है या फिर स्पीकर से ना के बराबर आवाज़ आ रहा है, कैसे आप अपने फ़ोन स्पीकर को नया जैसा बना सकते हैं। स्पीकर में जो भी प्रॉब्लम है कैसे आप ठीक करेंगे। दोस्तों, पहले ट्रिक के अंदर आपको स्पीकर क्लीन करना है, ठीक है। स्पीकर के अंदर बहुत सारे डस्ट पार्टिकल्स, कचरा, पानी वगैरह चला जाता है जिसकी वजह से स्पीकर से सही से आवाज़ सुनाई नहीं देता है। तो पहले आपको स्पीकर क्लीन करना है और दूसरा सेटिंग बताऊंगा जैसे आप स्पीकर को साउंड को बूस्ट कर सकेंगे, ठीक है। तो कैसे क्लीन करना है स्पीकर, ये मैं आपको बता देता हूँ। अपने फ़ोन में किसी भी ब्राउज़र को ओपन कर लीजिए। ब्राउज़र ओपन करने के बाद यहाँ पर सर्च करना है फिक्स माई स्पीकर। जैसा आप यह सर्च करेंगे, ये पहला लिंक ओपन करना है, ठीक है। ये लिंक ओपन कर लीजिए। लिंक ओपन करने के बाद ये सेम इंटरफेस आपको देखने को मिलेगा। सबसे पहले तो यहाँ पर अपने मोबाइल में वॉल्यूम आपको फुल करना है, ठीक है। वॉल्यूम यहाँ पर फुल कर दीजिए। वॉल्यूम फुल करने के बाद स्क्रॉल करके नीचे आना है। जैसे यहाँ पर नीचे आएंगे, ये बटन के ऊपर एक बार टैप करना है। जैसे यहाँ पर टैप करेंगे, आपके फ़ोन से एक अलग ही आपको साउंड सुनने को मिलेगा। स्पीकर से एक डिफरेंट साउंड आएगा जिससे स्पीकर के अंदर जो भी कचरा है, पानी, डस्ट पार्टिकल वगैरह है, वो यहाँ पर क्लीन हो जाएगा। स्पीकर क्लीन होने की वजह से आपको स्पीकर से सही से आवाज़ सुनने को मिलेगा। इसके ऊपर टैप करना है। करने के बाद स्पीकर से एक डिफरेंट साउंड आएगा जिसकी वजह से स्पीकर में जो भी डस्ट पार्टिकल, कचरा है, वो यहाँ पर निकल आएगा। स्पीकर क्लीन हो जाएगा। फिर आप अपने मोबाइल में म्यूजिक प्ले करके सुनना, आपको सही से आवाज़ सुनने को मिलेगा, ठीक है। ये करने के बाद अभी मैं आपको दूसरा सेटिंग बताता हूँ जिससे करने के बाद आप स्पीकर साउंड को बूस्ट कर सकती हो। तो इसे यहाँ से क्लोज करते हैं, ठीक है। दूसरा सेटिंग करने के लिए अपने मोबाइल में प्ले स्टोर ओपन कर लीजिए। प्ले स्टोर ओपन करने के बाद यहाँ पर एक ऑप्शन है सर्च। सर्च के ऊपर क्लिक करना है और एक छोटा सा ऐप डाउनलोड करना है। कौन सा ऐप है ये बताने से पहले आप सभी से एक छोटा सा रिक्वेस्ट है, ज़रूर से वीडियो पे लाइक करना। आपके लाइक करने से हमें मोटिवेट मिलता है और ये वीडियो को अपने दोस्तों के साथ व्हाट्सएप ग्रुप, फेसबुक ग्रुप, जहाँ पर भी उसके शेयर करना ताकि उनके पास भी ये इन्फॉर्मेशन पहुँच सके। अगर वो या अपने मोबाइल के स्पीकर से परेशान है, ये वीडियो देखकर स्पीकर प्रॉब्लम ठीक कर सकें। तो प्ले स्टोर में आने के बाद सर्च के ऊपर क्लिक कीजिए। फिर यहाँ पर सर्च कर लीजिए वॉल्यूम बूस्टर और सबसे ऊपर ये एप्लीकेशन आपको देखने को मिलेगा। ये ऐप डाउनलोड करना है, ठीक है। अगर मैं आपको दिखाऊँ, यहाँ पर रेटिंग देखिए 4.3 की रेटिंग है, 5 करोड़ से ज़्यादा डाउनलोड्स हैं, बहुत सी ट्रस्टेड ऐप है। ये ऐप डाउनलोड कर लीजिए। जैसे आप ये ऐप ओपन करते हैं तो यहाँ पर देखिए, यह फुल स्क्रीन के अंदर ऐप ओपन नहीं होता है, छोटे से साइज में ये नीचे ओपन होगा, ठीक है। तो इसे यहाँ से क्लोज करते हैं, मैं आपको दिखाता हूँ। तो ये रहा वो ऐप। जैसे ओपन करेंगे देख सकते हैं यहाँ पर फुल स्क्रीन के अंदर ये ओपन नहीं होता है, छोटे से साइज में ये ओपन होगा। ऊपर सेटिंग ऑप्शन है, सेटिंग ऑप्शन के ऊपर क्लिक करना है। फिर सेटिंग्स पर क्लिक कीजिए। फिर नीचे ऑप्शन है मैक्सिमम अलाउड बूस्ट, सिलेक्ट करना है और इसे यहाँ पर 60% पर आपको सेट करना है। 60% से अगर आप ज़्यादा करोगे तो इससे में आपके फ़ोन का स्पीकर डैमेज हो सकता है, ख़राब हो सकता है। तो इसे 60% पर ही सेट कीजिए। फिर यहाँ से बैक करना है। फिर नीचे देखिए वॉल्यूम, जब आप अपने फ़ोन के अंदर ये वॉल्यूम बढ़ाते हैं, ये फ़ोन का वॉल्यूम है, ठीक है। इसे आप यहाँ से फुल रख सकते हैं। नीचे फिर ऑप्शन है बूस्ट, यहाँ से आपको करना है क्या है, इससे पहले 20% पर आपको सेट करना है, ठीक है। जैसे आप इसे यहाँ पर 20% करते हैं, फिर आपको अपने मोबाइल के अंदर एक म्यूज़िक प्ले करके सुनना है और आप देख रहे हैं आपके फ़ोन के स्पीकर से आपको सही से और तेज़ साउंड सुनने को मिलेगा, ठीक है। अगर आपको लग रहा है 20% के अंदर भी आपको कम आवाज़ आ रहा है स्पीकर से, फिर आप इसे थोड़ा सा बढ़ा सकते हैं। जैसे आप यहाँ से इसे 40% कर सकते हैं, ठीक है।
और यहाँ पर 40% पर करने के बाद किसी भी कंपनी का फ़ोन हो, आप खुद देखना आपके फ़ोन के स्पीकर से बहुत ही तेज़ लाउड साउंड सुनने को मिलेगा, क्लियर आवाज़ आएगा जब भी आप अपने मोबाइल के अंदर म्यूज़िक प्ले करेंगे, वीडियो प्ले करके देखेंगे। ठीक है, आपको यहाँ पर इसे डायरेक्ट फुल नहीं करना है। ठीक है, तो 40% में देखना आपको सही से आवाज़ सुनाई देगा, तेज़ आवाज़ आएगा। अगर आपको लग रहा है 40% में भी आपको कम आवाज़ आ रहा है, फिर आप इसे यहाँ से बढ़ा सकते हो। मैंने आपको 2 सेटिंग बता दिया। पहले ट्रिक के अंदर आपको स्पीकर क्लीन करना है, दूसरे सेटिंग के अंदर आपको स्पीकर साउंड बूस्ट करना है। फिर आप देखेंगे आपके फ़ोन का स्पीकर नया जैसा बन जाएगा, स्पीकर से तेज़ साउंड आएगा। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा, वीडियो से कुछ भी सीखने को मिला हो, ज़रूर से वीडियो पे लाइक करना, शेयर करना। आपका दिन शुभ हो। जय हिंद।